अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, नदीम बर्ड्स क्लब चैनल में खुश आमदीद। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आपको खुश रखे, सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। मेरी आपसे गुजारिश है कि जो हज़रात मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो देख रहे हैं, उनसे मेरी गुजारिश है कि वो मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर किया करें। तो आए वीवर्स, मैं आपको अपने कबूतरों का शौक़ करवाता हूँ और वीवर्स दिखाता हूँ जो मैंने नए कबूतर लाए हैं, तो वो आपको दिखा रहा हूँ। तो आप देखें मेरे नए कबूतर, ये मैं लेके आया हूँ। ये गोला कबूतर हैं वीवर्स, आप देख रहे हैं। ये 2 पेयर हैं वीवर्स जो मैं लेके आया हूँ और वीडियो बना रहा हूँ, आपको दिखा रहा हूँ कि ये देखें, ये मेरे कबूतर हैं, मैं लेके आया हूँ। और ये कल ही मैंने इनकी सेटिंग की है। ये देखें व्यूअर्स, मैं बहुत करीब से बना रहा हूँ। ये देखें व्यूअर्स, माशाअल्लाह अच्छे कलर है। और ये देखें व्यूअर्स, ये भी है व्यूअर्स। ये जोड़ा मेरा पट्ठा है अभी, तो ये जब जवान हो जाएंगे तो फिर जो है ये जोड़ा भी लग जाएगा। तो अभी इनको ये मैंने केज दिया हुआ है, आप देख रहे हैं। ये केज दिया हुआ है इनको, ये दाना पानी इनका रखा हुआ है। तो ये देखिए, इनको भी ये केज दिया हुआ है, दाना पानी इनका भी रखा हुआ है। तो व्यूवर्स, बाकी तो आपने मेरे कबूतर देखे होंगे, मैं उनका भी आपके साथ शौक करा देता हूँ, उनकी भी वीडियो आपके साथ शेयर कर देता हूँ। तो व्यूवर्स, आप बने रहें मेरे साथ। व्यूवर्स, ये कबूतर के पर कटे हुए हैं मगर उड़ के दीवार तक बैठ जाता है। तो अभी आपको मैं दूसरे भी कबूतरों का शौक़ कराता हूँ, आप बने रहें मेरे साथ। तो व्यूवर्स, आप देख रहे हैं, ये 2 बच्चे हैं व्यूवर्स, माशाल्लाह। इसका व्यूवर्स मेल जो है वो मर गया, तो ये माशाल्लाह 2 बच्चे और ये फीमेल होगी, आपको देख रहे होंगे, ये फीमेल है। तो व्यूवर्स, इसकी वीडियो आपके साथ मैंने इस पेयर की पहले भी शेयर की थी, मगर ये उस टाइम बच्चे बहुत छोटे थे। तो व्यूवर्स, अचानक वो मेल जो है मर गया, तो मुझे बहुत बड़ी टेंशन हो रही थी। मैंने बोला बच्चे पल जाएंगे, मगर माशाल्लाह बच्चे पल गए हैं। ये देखें व्यूवर्स, आप देख रहे हैं, बड़े हो गए हैं। और माशाल्लाह आपको व्यूवर्स दूसरी भी वीडियो दिखाता हूँ दूसरे बच्चों की, माशाल्लाह वो भी बड़े हो गए हैं। और व्यूवर्स, ये देखें, माशाल्लाह इसमें भी बच्चे, तो बड़े बच्चे हो गए हैं इसके भी, इस पेयर के भी। ये देखें व्यूवर्स, ये देखें व्यूवर्स। और माशाल्लाह एक ये पेयर है, वो दिखाता हूँ मैं आपको, वो भी, इसका भी बच्चा बड़ा हो गया है। ये देखें व्यूवर्स, इसका बच्चा, ये देखें व्यूवर्स, माशाल्लाह। माशाल्लाह ये बच्चे बाहर आके बैठ जाते हैं। ये इसकी मेल है,
इन बच्चों की माँ है व्यूवर्स। तो व्यूवर्स इसी के साथ अपने नदीम भाई को इजाज़त दें। इंशाल्लाह फिर आएंगे नए टॉपिक में नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।